ठंड लग जाना, बुखार, गले में दर्द, खांसी और नज़ला, ज़ुकाम और कब्ज़ का बेहतरीन इलाज। दूध में खजूर को पकाकर आप लोगों ने इस्तेमाल करना है। आप लोगों ने खुश्क और सर्द मौसम हो, रोज़ाना रात को सोते वक्त या सुबह निहार मुँह अगर दूध में 4 खजूरों को पकाकर रोज़ाना गरम गरम पिया जाए तो इससे आप लोगों को ठंड नहीं लगेगी, बुखार नहीं होगा, गले में दर्द नहीं होगा, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम नहीं होगा। कॉन्स्टिपेशन के लिए भी खजूर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है क्योंकि इसमें विटामिन और फाइबर वाफ़ी मिकदार में होता है। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।